नमस्कार दोस्तों। आज 9 सितंबर पाश के जन्मदिन पर उनकी एक कविता अब मैं विदा लेता हूं। अब मैं विदा लेता हूं मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूं। मैंने एक कविता लिखनी चाही थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सलसलाहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से टपकती ओस और बाल्टी में दूहे गए दूध पर गाती झाग का जिक्र होना था। और जो कुछ भी मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा, उस सब का जिक्र होना था उस कविता में। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था और मेरी छाती के बालों की नरम शाल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था और मेरी छाती के बालों की नरम शॉल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और जिंदगी के सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया की इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और यदि मैं लिख भी लेता शगनों से भरी हुई वो कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था, तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते छोड़कर। मेरी दोस्त, कविता बहुत ही निसत्व हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ आए हैं। और अब हर तरह की कविता से पहले हथियारों के खिलाफ युद्ध करना जरूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरी तरफ चुंबन के लिए बढ़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना, या तेरी कमर के लहरने की समुद्र के सांस लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगता है मेरी दोस्त। सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मेरी दोस्त। तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। और अब मैं विदा लेता हूं मेरी दोस्त। मेरी दोस्त, हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले हमारे गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं और चांदनी में पगे हुए ईख के सूखे पत्तों के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। मेरी दोस्त, हमें याद रखना होगा, क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूं उन सभी हसीन चीजों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रहीं, और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गईं। मैं शुक्रिया करता हूं अपने सर पर ठहर जाने वाली तेरी हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतजार में, और रास्ते पर उगी हुई रेशमी घास का, जो तुम्हारी लरसती चाल के सामने हमेशा बिछ जाती थी। टींडों से उतरी कपास का, जिसने कभी भी कोई
उज्र नहीं किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों पर तैनात पिद्दियों का जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी, और जवान हुए गेहूं की बालियों का जो हमें बैठे हुए ना सही लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूं सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूं, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूं, और उन सभी चीजों के लिए जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा, मेरे पास शुक्राना है। मैं शुक्रिया करना चाहता हूं। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना, मेरी दोस्त, यही होता है धूप की तरह धरती पर खिल जाना। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है मेरी दोस्त। प्यार करना और जीना उन्हें कभी नहीं आएगा जिन्हें जिंदगी ने व्यापारी बना दिया। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर न खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना, बड़ी शूरवीरता का काम होता है मेरी दोस्त। मैं अब विदा लेता हूं। तुम भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पालकर जवान किया। भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पालकर जवान किया। मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों ने तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाला। तुम ये सब कुछ भूल जाना मेरी दोस्त। तुम ये सब कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बहुत लालसा थी, कि मैं गले तक जिंदगी में डूबना चाहता था। मेरे हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे हिस्से का भी जी लेना।